नमस्कार, आप देख रहे हैं वन इंडिया हिंदी। मुंबई में महिलाओं को एक खास सुविधा मुहैया कराई जा रही है। मुंबई के व्यस्त ट्रैफिक सिग्नलों पर महिलाओं की सुविधा के लिए विशेष टॉयलेट रखे जाएंगे। ये इंतजाम मुंबई के 20 व्यस्त सिग्नलों पर होगा। ट्रायल के तौर पर इस तरह का टॉयलेट रखा जा चुका है। उम्मीद की जा रही है कि अगले 3-4 महीनों में ये सुविधा शुरू हो जाएगी। मुंबई की सड़कों पर सफर के दौरान महिलाओं को अक्सर टॉयलेट की कमी से रूबरू होना पड़ता है। इसी के लिए सभी सुविधाओं से युक्त एक बस खड़ी की जाएगी। इसमें महिलाओं के लिए टॉयलेट के अलावा चेंजिंग रूम, पीने का पानी, मोबाइल चार्जिंग पॉइंट और शिशु को स्तनपान की भी व्यवस्था होगी। बीएमसी के एक वरिष्ठ अधिकारी का कहना है कि महिलाओं की सुविधा के लिए मुंबई के सबसे व्यस्त ट्रैफिक सिग्नलों पर टॉयलेट की व्यवस्था की जाएगी। टॉयलेट के साथ अन्य सुविधाएं भी उन्हें मुहैया कराई जाएंगी। मुंबई की जनसंख्या को देखते हुए यहाँ काफी कम टॉयलेट्स हैं। इनकी कमी भीड़ भाड़ वाले इलाकों में ज्यादा महसूस होती है। बीएमसी द्वारा पे एंड यूज की पॉलिसी रद्द किए जाने के बाद से कॉमर्शियल इलाकों में टॉयलेट नहीं बन रहे हैं। भीड़ भाड़ वाले इलाकों में जगह की कमी के चलते बीएमसी टॉयलेट उपलब्ध कराने के लिए नए नए विकल्प अपना रही है। इसी के साथ पुरानी बसों को भी टॉयलेट में बदलने की तैयारी की जा रही है। इस तरह की पहल से मुंबई की छवि को सुधारने की कोशिश की जा रही है। फिलहाल वीडियो में इतना ही। ऐसी ही अन्य जानकारियों के लिए बने रहिए वन इंडिया के साथ।